उसके प्रॉपर कनेक्शन करेंगे। आप देख सकते हो मैंने इसको पावर सप्लाई दी है। इसके बीच वाला जो पॉइंट है वह कॉमन है और साइड वाले स्टार्टिंग और रनिंग है। आप देख सकते हो यह मोटर चल रही है। अभी बिना कंडेंसर के चला रहा हूँ डायरेक्ट, तो उसको थोड़ा सा मूव करना पड़ता है उसकी पुल्ली को, तो बस चल जाती है। इसमें जो कंडेंसर वायर हैं आप देख सकते हो, लाल और पीला कलर का जो वायर है वो कंडेंसर वायर है, और जो ब्लैक वायर है मोटर का वह मेन वायर है। तो इसमें कंडेंसर मैंने जोड़ दिया है लाल और पीले में। तो आप देख सकते हो एक बीच वाले में लगाना है और एक किसी भी साइड आप वायर को लगाओगे तो इसकी मोटर चल रही है। तो इसमें हम